हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं मिंदा इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल की ओर से। तो आज हमारे पास ये आहूजा कंपनी का 250 वाट का एम्पलीफायर आया हुआ है रिपेयरिंग होने के लिए। तो देखते हैं इसमें क्या पार्ट है। तो ये इसका मॉडल नंबर है SS A 250M। अगर फिजिकली देखा जाए तो इसका एक तो वॉल्यूम टून के ऊपर जो नोब होती है वो भी नहीं है। तो बाकी इधर से तो एक टोन वॉल्यूम टोन भी इसकी टूटी हुई लग रही है मेरे को, ये हिल रही है। बाकी तो सभी ठीक है। बाकी इसके बैक साइड में देखते हैं क्या दिक्कत है। बैक साइड में इसका जो मेन फ्यूज है वो भी टूटा हुआ है, बिल्कुल ही टूटा हुआ है। बाकी तो तकरीबन ठीक ही है अभी। तो देखते हैं अभी खोल के इसको क्या दिक्कत है। दोस्तों अभी हमने इसको ओपन कर लिया है। तो फिजिकली देखा जाए तो इसमें अभी कुछ जला हुआ नज़र तो नहीं आया। बाकी मल्टीमीटर से चेकिंग करने के बाद ही पता चलेगा। ड्राइवर बोर्ड तो बिल्कुल ओके बता रहा है। और जहाँ पे जो रीसेट स्विच लगा होता है एम्पलीफायर के अंदर, तो उसमें कुछ वायर जली हुई नज़र आ रही मेरे को। ये वायर जली हुई है और ऊपर से किसी ने पहले भी रिपेयरिंग किया और शोल्डरिंग भी अच्छे तरीके से नहीं की गई है। तो इन सभी की दिक्कत लग रही है। और बाकी इधर जो इसका डीसी जो एसी फ्यूज है मेन, उसकी भी हालत कुछ खराब ही है। तो करते हैं अभी रिपेयरिंग, इसको बताते हैं आपको क्या क्या हुआ इसमें। दोस्तों अभी हमने इसको रिपेयरिंग कर लिया है। तो अभी हम इसकी टेस्टिंग करवाते हैं आपको। तो मैंने दूसरे मोबाइल से सॉन्ग प्ले कर दिए हैं अपने एम्पलीफायर में। तो इससे मैंने जो लीड निकाली हुई है वो इसके पहले ऑक्स 1 में मैंने लगा दी है, ऑक्स 1 ऑक्स 2। तो अभी हम इधर 8 ओम पे हमने स्पीकर के कनेक्शन कर दिए। जो दो तार है, ये वाली 2 तार निकल के गई और ये स्पीकर में लग गई, शॉकर लगी हुई आगे। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको करते हैं पहले ऑन। मैंने इसको सीरीज में कनेक्ट किया हुआ। तो मैं कभी सॉन्ग आपको ज़्यादा टाइम नहीं चला के दिखा सकता क्योंकि वीडियो में कॉपीराइट का इशू आएगा। तो अभी हम के ऑक्स 1, इसको क्या करते हैं ऑक्स 1 पे सेलेक्ट करते हैं और इसकी वॉल्यूम कर देते हैं 8 पे। ऑक्स 1 पे स्विच को कर दिया सेलेक्टर को। ये ऑक्स 1 का हो गया। अभी हम पीछे से ऑक्स 2 की लीड निकालते हैं, ऑक्स 2 में लगाते हैं। ऑक्स 1 से निकाल के ऑक्स 2 में कर दी। तो अभी ऑक्स 2 की चेकिंग करते हैं। इसको माइक पे कर देते हैं। तो इसको क्या करते हैं ऑक्स 2 पे। तो मास्टर को खोल देते हैं थोड़ा सा। तो इसका एक जो रीसेट बटन भी खराब था, तो उसको क्या किया हमने, उसकी जगह हमने अंदर फ्यूज लगा दिया क्योंकि रीसेट बटन तो अभी नहीं था। इसके अंदर फ्यूज सिस्टम लगा दिया। अगर फ्यूज ब्लोन हो जाएगा, फ्यूज उड़ जाएगा, तो यहाँ पे ओवरलोड की एलईडी जग जाएगी। और ये स्विच था जो भी रिपेयर कर दिया, ये भी खराब था। तो बाकी इसके अंदर और भी कोई दिक्कत थी। फ्यूज भी बैक साइड में हमने नया लगा दिया, ये देख सकते हो आप। ये वाला फ्यूज भी हमने नया लगा दिया। अभी क्या करते हैं, इसकी माइक की टेस्टिंग कराते हैं। सभी पिन की माइक की टेस्टिंग करवाते हैं। माइक 1 पे हमने लगा दिया और मास्टर को थोड़ा सा खोलते हैं और इधर से माइक 1 भी ओके है। माइक 2 में लगाते हैं। माइक 2 भी ओके है। माइक 3 में लगाते हैं। माइक 3 भी ओके है। माइक 4 में लगाते हैं। माइक 4 भी हमारा ओके है। माइक 5 में लगाते हैं। माइक 5 भी हमारा ओके है। ये सिलेक्टर स्विच है, माइक की साइड में कर देते हैं। ये भी हमारा ओके है। और बेस टेबल भी हमारी बिल्कुल ओके हो गई। और टेबल भी हमने फुल करके रखी थी। मास्टर को हमने माइक पे 2.5 पॉइंट पे खोला हुआ था, 3 पॉइंट पे। ये 3 पॉइंट पे। अभी सॉन्ग दोबारा चलाता हूँ। ये ओके हो गया, बिल्कुल सेट। तो ऐसे आप भी हमारे से कुछ भी अपना
होम अप्लाइंसेस और डीजे का जो भी सामान होता है वो भी हमारे से रिपेयरिंग करवा सकते हैं। और आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, आप हमारे को वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। तो थैंक यू।